الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد معذره وجد رواه البخاري ومسلم وقال سبحانه وتعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر اللہ رب العالمین کا فضل و کرم اس کا احسان ہے اس نے اپنے بندوں کے گناہوں کی مغفرت کے لیے موسم بنائے کچھ ایسی راتیں اور دن بنائے جن راتوں اور دنوں کے اندر اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی مغفرت کرتا ہے ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے بعض راتوں پر فوقیت عطا فرمائی کچھ دنوں کو دوسرے دنوں پر اللہ رب العالمین نے فضل عطا فرمائی انہی راتوں میں سے جن راتوں کو پورے سال کی تمام راتوں پر فوقیت اور فضلت حاصل ہے یہ آخری عشرہ رمضان کا اس کی آخری دس راتیں ہیں ان دس راتوں کی بڑی فضیلت ہے بڑی اہمیت ہے اور ان دس راتوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے عام طور پر ہمارے ہاں ایسا ہوتا ہے کہ انسان شروع میں چاق و چوبند رہتا ہے لیکن جب منزل کے قریب ہوتا ہے تو سست پڑ جاتا ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ایسا نہیں تھا جب آخری عشرہ آتا تو اور زیادہ آپ محنت کرتے اور زیادہ کوشش کرتے اور پوری راتوں کو جاگتے اعتکاف کرتے اپنے گھر والوں کو اہل و عیال کو جگاتے اور اللہ العالمین کی عبادت میں مصروف رہا کرتے تھے اور ہونا یہی چاہیے جب مسابقہ ہوتا ہے گھوڑ دوڑ کا یا کسی بھی چیز کا تو جب آخری لمحہ آتا ہے تو انسان اس میں جو محنت کرتا ہے اسی کو کامیابی ملتی ہے انسان شروع میں خوب محنت کر لے خوب تھکا لے اپنے آپ کو خوب دوڑا لے شروع میں لیکن جب آخری وقت آئے جب منزل قریب ہو جائے انسان سست پڑ جائے تو انسان کامیاب نہیں ہوتا کامیابی انسان کو اس وقت ملتی ہے جب انسان آخری لمحے میں زیادہ محنت کرتا ہے انما الاعمال بالخواتیم خاتمے پر ایمان اعمال کا دار و مدار ہوتا ہے تو یہ رمضان کا جو آخری عشرہ ہے بڑی اہمیت اور فضیلت والی راتیں ہیں امام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنوں میں سب سے افضل دن ذی‌الحجہ کے شروع کے دس ایام شروع کے دس دن ہیں ان دس دنوں میں نیک اعمال کرنا اللہ رب العالمین کو بے حد محبوب ہے حتیٰ کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ ان دنوں میں نیک اعمال اللہ رب العالمین کو زیادہ محبوب ہے اور جہاں تک راتوں کی بات ہے تو راتوں میں سب سے افضل راتیں رمضان کی آخری دس راتیں ہیں یہ راتیں اللہ کو بے حد محبوب ہیں اور ان راتوں میں نیک اعمال کرنے پر اللہ رب العالمین لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے تو آخری راتیں آخری عشرہ داخل ہونے والا ہے
आज रमज़ान की 19वीं तारीख है या 19वां रोज़ा है, कल से रमज़ान का आखिरी शरा या आखिरी रातें शुरू हो जाएंगी। इन्हीं आखिरी रातों में शब कदर आती है, जिस शब कदर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम को नाज़िल फरमाया, इन्ना अंज़लना फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर, कि हमने कुरान करीम को शब कदर में नाज़िल फरमाया। और आपको क्या मालूम कि शब कदर कितनी अहमियत वाली रात है। शब कदर हज़ार महीने की इबादत से बेहतर, हज़ार महीना 83 साल बनता है कम व बेश। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फ़ज़्ल उसका एहसान कि एक रात का जागना, एक रात की इबादत करना हज़ार महीनों की इबादत से अल्लाह पाक बेहतर करा दिया। उस शख्स के लिए जो इखलास के साथ, सच्ची तौबा के साथ, ईमान सादिक के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करते हुए रातों को जागता है और खुसूसी दुआओं का अहतमाम करता है, तो अल्लाह पाक ने एक रात को हज़ार महीनों की इबादत से बेहतर करार देता है। अल्लाह ने कुरान करीम को इसी रात में नाज़िल फरमाया शब कदर के अंदर। इन्हीं रातों का आप रातों में इतकाफ़ करते थे, रातों को आप जागा करते थे। इन्हीं रातों के अंदर सबसे ज़्यादा फरिश्तों का नज़ूल होता है। सलामती रहती है हर उस शख्स के लिए जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करता है, दुनिया की परेशानियों से, मुसीबतों से, अज़ाब से और आखिरत के अंदर परेशानियों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे की सलामती देता, सलाम पूरी रात सलामती रहती है उस शब कदर के अंदर। तो जो रातें आने वाली हैं मेरे भाई, बहुत अजीम रातें हैं। इन रातों को हम ना गवाएँ, इन रातों का अहतमाम करें, इन रातों को जागें, कुरान करीम की तिलावत करें, ज़िक्र अज़कार करें। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा पूछती हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जब ये रातें मुझे मिल जाए तो मैं क्या करूँ? आपने कहा ये कहो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्फ़ा, अल्लाह ताला तो माफ़ करने वाला है, माफ़ करने को पसंद करता है, तो हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। हमें ये कहना चाहिए, आप देखें सदीस के अंदर हमारे नबी ने क्या फरमाया कि अल्लाह ताला माफ़ करने को पसंद करता है, और जो माफ़ करवाना चाहे तो अल्लाह ताला उसे भी पसंद करता है। इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतहिरीन, अल्लाह तौबा करने वालों को और पाक व साफ़ रहने वालों को पसंद फरमाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत है माफ़ करना, और माफ़ करने को अल्लाह ताला पसंद फरमाता है। लिहाजा जब अल्लाह ताला चाहता है हमारी मग़फ़िरत, अल्लाह हमारी तौबा कबूल करना चाहता है, अल्लाह ने हमको मौका दिया, वक्त दिया, ज़िंदगी दी, सेहत दी, ईमान दिया, तौहीद दी, सुन्नत दी, ये सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अता फरमाई, अल्लाह हमारी मग़फ़िरत करना चाहता है, तो हम कितने गुनहगार हैं, हम कितने महरूम हैं कि अपने आप की मग़फ़िरत नहीं करवाना चाहते। रातें आती हैं, रमज़ान आता है, गुजर जाता है, और इंसान की ज़िंदगी के अंदर कोई तब्दीली नहीं आती है, कोई उसके अंदर बदलाव नहीं आता है, जैसे पहले हुआ करता था। इंसान की पूरी ज़िंदगी वैसे रहती है, एक रूटीन और एक आदत के तौर पर इंसान रमज़ान का महीना गुजारता है, रूटीन और आदत के तौर पर। इसीलिए हमारे अंदर तब्दीली नहीं आती है। जो खुशुखुदू होना चाहिए हमारे दिल के अंदर, जो अल्लाह ताला की अज़मत होनी चाहिए, इस महीने का जो तकद्दस होना चाहिए, और इस महीने पर गुनाहों की मग़फ़रत के जो तड़प होने चाहिए, जो जज्बा होना चाहिए, वो आज हमारे अंदर मफ़ूज़ है, वो नहीं पाया जाता। अल्लाह माफ़ करना चाहता है, अल्लाह हमारी तौबा कबूल करना चाहता है, लेकिन हम ही हैं कि अपने गुनाहों को नहीं माफ़ करवा सकते, नहीं माफ़ करना चाहता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को पसंद करता है जो बंदा तौबा करता है। अल्लाह के रसूल के हदीस है, कुल्लु बनी आदम ख़ता, हर इंसान ख़ता है, हर इंसान से गलती होती है। हज़रत आदम से सर हुआ, अल्लाह ने उन्हें माफ़ किया, तौबा किया, रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इल्लम तग़फ़िरलना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, आए पढ़िए, दुआ पढ़िए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की गुनाहों को माफ़ कर दिया, उनकी अल्लाह ने उनकी मग़फ़रत फरमा दी, जो सहू हो गई, भूल हो गई, अल्लाह ने उस भूल को माफ़ कर दिया। लिहाजा हर इंसान से गलती होती है, गलती होना ये बड़ा ऐब नहीं है। बड़ा ऐब ये है कि इंसान गलती पर कायम रहे, तौबा ना करे, इंसान अपने गुनाहों की मग़फ़रत ना करवाए। इंसान के पीछे शैतान लगा हुआ है, इंसान का नफ्स अमारा है जो बुराई का हुक्म देता है, इंसान के बुरे साथी हैं, बुरे साथियों के साथ रहता है। हम ये समझते हैं कि रमज़ान का महीना आ गया, शैतानों को जकड़ दिया गया, अब इंसान गुनाह नहीं करेगा। रमज़ान में इंसान गुनाह करता है, क्योंकि गुनाह करने की वजह सिर्फ शैतान नहीं होता है, गुनाह करने की बहुत सारी वजूहात होती हैं, उसके बहुत सारे असबाब होते हैं। इंसान का अपना नफ्स होता है जो इंसान को बुराई की तरफ ले जाता है, उसकी बिना पर इंसान गुनाह करता है। इंसान बुरे लोगों के साथ रहता है, बुरी सोहबत में रहता है, उसकी वजह से इंसान बुराई करता है, बुरे लोगों की सोहबत को नहीं छोड़ता है, तो बहुत सारे उसके असबाब हैं गुनाह करने के,
बहुत सारी उसकी वजूहात हैं। ऐसा नहीं कि रमजान का महीना आ गया तो मेरे ज़मीन पर गुनाह नहीं होता, शैतान चकर दिया गया और जो बड़े बड़े शैतानों को जन्नत के दरवाज़ा खोल दिया गया, जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर दिया गया, अब वो ये ज़मीन पाक होगी, कोई गुनाह नहीं करता। कितने लोग गुनाह करते हैं, रोज़े की हालत में गुनाह करते हैं, रोज़े की हालत में जुल्म करते हैं, जुल्म चाहे शिर्क का जुल्म हो, चाहे नफ्स पर जुल्म हो, चाहे बंदों पर जुल्म हो, गीबत करते हैं, चुगलखोरी करते हैं, गुनाह करते हैं, लोगों का माल खा जाते हैं, रब कर जाते हैं, रोज़े की हालत में सारा गुनाह होता है। तो ऐसा नहीं है कि रमज़ान का महीना आया पूरी हुई ज़मीन गुनाहों से पाक साफ हो गई, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि गुनाह करने की बहुत सारी वजूहात होती हैं, इंसान उसकी बिना पर गुनाह करता है। तो रमज़ान का महीना अल्लाह ने हमें अता फरमाया, आखिरी रातें अल्लाह ने हमें अता की हैं, ये सआदत हमारे लिए, हम सब के लिए, हमें इन रातों को, इन दिनों को गनीमत जानना चाहिए और जो बाकी दिन बचे हैं इन दिनों में अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफ़ करवाना चाहिए। हमें ये समझना चाहिए कि रात हमें दोबारा नहीं मिलेगी, ये रमज़ान हमें दोबारा नहीं मिलेगा, ये आखिरी रोज़ा है, ये आखिरी रात है, अब हमें मिले ना मिले हमें नहीं मालूम, हमारे कितने साथी गुज़श्ता साल हमारे साथ थे लेकिन आज हमारे साथ नहीं है। मौत किसी का इंतज़ार नहीं करती है, मौत उबर नहीं देखती है, अल्लाह ताला का हुक्म आ गया, अल्लाह ताला के हुक्म को फरिश्ते नाफिज़ करते हैं और इंसान दुनिया से चला जाता है। मौत के लिए वक्त मुतय्यन नहीं है, न उम्र मुतय्यन है कि बूढ़े लोग ही मरेंगे और बीमार लोग ही मरेंगे, बच्चा भी मरता है, माँ के पेट में बच्चे की वफात हो जाती है, विलादत से पहले उसकी वफात हो गई, उसने अभी दुनिया की रोशनी नहीं देखी, माँ के पेट में उसकी वफात हो गई, मरने के बाद बच्चा मर जाता है, चंद सालों के बाद मर जाता है, तो मरने की कोई उम्र मुतय्यन नहीं है, ये ना मौत बता करके हमको आएगी, ना किसी को मालूम है कि मौत कब आएगी। इंसान तौबा नहीं करता, कल कर लेंगे बाद में कर लेंगे, इंसान दुनिया के लिए तो नहीं सोचता, अच्छी नौकरी की तलाश में हमेशा इंसान रहता है, कोई नौकरी मिली ये नहीं कहता कि इसको छोड़ देते बाद में कोई और नौकरी देखते नहीं, कोई नौकरी मिली इंसान उसको पकड़ लेता है, नौकरी करता है, होना चाहिए अच्छी नौकरी, हलाल नौकरी करे इंसान, लेकिन दीन के मामले में, तौबा के मामले में इंसान आज नहीं कल करेंगे, परसों करेंगे, बाद में करेंगे, अभी हमारी उम्र ही क्या है, अभी हम तो नौजवान हैं, अभी तो हमारी शादी भी नहीं हुई है, अभी तो हम बच्चे हैं, अभी तो ये हमारे साथ है, अभी तो सब हमारे वालदेन जिंदा हैं, बूढ़ी उम्र के लोग जिंदा हैं, ये इंसान सोचता है। इंसान तौबे के लिए टाइम मांगता है, टाइम कहता है कि हमको बाद में हम तौबा करेंगे, लेकिन मौत आ जाती है, इंसान को तौबा करने का मौका नहीं दिलाता, मौत अचानक आ जाती है। इसलिए मेरे भाइयों, ये अल्लाह ने हमें महीना अता किया है, ये रातें आने वाली हैं, दिन आने वाले हैं, इन रातों में तौबा करें, अपने गुनाहों की अल्लाह ताला से मग़फ़रत तलब करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें तौबा करने का हुक्म दिया, लेकिन आमनू तूबू इलैहि तौबतन नसूहा, ऐ ईमान वालों सच्ची खालिस तौबा करो, अल्लाह ताला ही गुनाहों को माफ़ करने वाला। قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا। आप फरमा दीजिए मेरे बंदो, जिन्होंने अपने नफ्स पर ज़ुल्म कर रखा है अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ़ करने वाला, शर्त यह कि इंसान तौबा कर ले, बगैर तौबा के बड़े गुनाह नहीं माफ़ होंगे, बंदों का हक नहीं माफ़ होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो सबसे बड़ा हक है शिर्क, वो बगैर तौबे के नहीं माफ़ होगा, और दीगर गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ कर सकता है, लेकिन शिर्क को अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेगा। रोज़ा रखते हुए इंसान अल्लाह ताला के साथ शिर्क करता है, उसे खौफ लायक नहीं होता, डर लायक नहीं होता कि रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क करता है, रब्बुल आलमीन की खाता है, रब्बुल आलमीन ने उसे पैदा किया, तमाम नेमतों से नवाजा, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ वो शिर्क करता है, अल्लाह पर ईमान भी रखता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातों की भी तस्दीक करता है, वो मैं आखिरत पर ईमान रखता है, नबी की बातों पर ईमान रखता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क का इंतकाम करता है। सबसे बड़ा गुनाह रमज़ान के महीने में भी होता है, आखिरी रातों के अंदर भी होता है, क्योंकि लोग इस गुनाह को गुनाह नहीं समझते, इस गुनाह को वो तौहीद समझते हैं, अकीदत समझते हैं, सवाब का काम समझते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात समझते हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, यानी शिर्क को लोगों ने, गुनाहों को लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत बना दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत बना दिया, किस तरीके से लोगों ने पैमाना बदल दिया। तो मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौका अता किया है हम गुनाहों से तौबा करें, बड़े गुनाहों की मग़फ़रत के लिए तौबा शर्त है, बगैर तौबा के बड़े गुनाह नहीं माफ़ होते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर बार बार हमें इस बात का हुक्म दिया कि लोगों तौबा करो, क्योंकि अल्लाह को मालूम है हमारे गुनाहों के बारे में, इंसान को भी मालूम होता है, दूसरों को मालूम होना मालूम हो, बल इंसान और अरब से बसीर, हर इंसान अपने बारे में सबसे ज़्यादा जानने वाला, उसकी खलवत कैसे गुजरती है, तन्हाई उसकी कैसे गुजरती है,
وہ کتنی اللہ تعالیٰ کی بات کرتا ہے، وہ کتنا زیادہ اللہ رب العالمین کے ساتھ ہے، وہ کتنا اللہ رب العالمین کے حقوق کا پابند ہے، وہ اس کا نفس، اس کا دل کتنا پاک و صاف ہے. ہر انسان اپنے بارے میں لوگوں کے مقابلے میں زیادہ جانتا ہے. جو باہر کے انسان، دوسرا انسان ہوتا ہے، وہ انہیں چیزوں کو جانتا ہے جو علل اعلان و گناہ کرتا ہے یا اس طریقے سے لوگوں کے سامنے جو بات ہوتی ہے، لیکن اس کی تنہائی کیسے گزرتی ہے، اس کی خلوت کیسے گزرتی ہے، اللہ رب العالمین تمام چیزوں سے باخبر اور آگاہ ہے. اللہ جانتا ہے تمام چیزوں کو. اس لیے اللہ رب العالمین نے بار بار توبہ کرنے کا حکم دیا ہے. انسان اپنی خلوت کو صحیح کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، قیامت کے دن لوگ آئیں گے اور اپنی امت کے لوگوں کے بارے فرمایا اور کہا، تہامہ جو پہاڑی ہے اس پہاڑی کے برابر لوگوں کے پاس نہیں کہا. لیکن اللہ رب العالمین کے اعمال کو زکوٰۃ کی شکل بنا دے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جب یہ لوگ خلوت میں ہوتے تھے تو اللہ رب العالمین کی محارم کا ارتکاب کیا کرتے تھے؟ خلوت میں یہ سوچتے تھے کہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی ہمیں پکڑنے والا نہیں ہے، خلوت میں تنہائی میں گناہ کرتے تھے. آج تو انسان کے لیے گناہ کرنا بہت آسان ہو گیا. اب آپ کو بازار میں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے، کہیں اور جانے کی ضرورت ہے. انسان کے پاس پوری دنیا اس کے پاس موبائل کی شکل میں موجود ہوتی ہے. گھر میں بیٹھ کر کے انسان گناہ کرتا ہے، کمرے میں بیٹھ کر کے انسان گناہ کرتا ہے، بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے انسان. اب کہیں جہاں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، سب کچھ آپ کے نیٹ کے اندر، آپ کے موبائل کے اندر ساری چیزیں موجود ہیں. آنکھ کا زنا کرتا ہے انسان، ہاتھ کا زنا کرتا ہے، اور اس طریقے سے اور بہت ساری چیزیں، گناہ انسان ارتکاب کرتا ہے. گھر میں بیٹھ کر کے انسان ساری چیزیں کرتا ہے. تو خلوت ہماری صحیح ہونی چاہیے، جلوت سے زیادہ ہماری خلوت صحیح ہونی چاہیے. انسان کی اگر خلوت صحیح ہے تو انسان کی جلوت بھی صحیح ہوگی. انسان کا اگر دل صحیح ہے اور اس کا ایمان صادق ہے تو انسان کے جو ظاہری اعضا ہیں وہ ظاہری اعضا بھی صحیح سلامت رہتے ہیں. اس لیے کہ انسان کی خلوت صحیح ہے تو انسان کا ظاہر بھی صحیح رہے گا. ایسا نہیں ہوتا کہ انسان خلوت میں بہت اچھا ہو اور ظاہر میں برا انسان، ایسا نہیں ہوتا. لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ انسان ظاہر میں بہت ٹھیک ٹھاک نظر آئے، بہت اچھا نظر آئے، لیکن اس کی خلوت بہت ہی زیادہ تاریخ ہو، اس کی خلوت بہت زیادہ برباد ہو، تنہائی میں بہت زیادہ گناہوں کے ارتکاب کرنے والا ایسا ہو سکتا ہے. انسان کا اندر جتنا مضبوط ہوگا، باہر بھی انسان اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے. انسان کا دل جتنا مضبوط، ایمان جتنا مضبوط ہوگا، باہر بھی انسان کے اعضا بھی اس دل کے احکام پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں. دل بادشاہ ہوتا ہے جسم کا، وہ دل حکم دیتا ہے. بادشاہ اگر طاقتور ہے تو اس بادشاہ کی باتوں کو ہاتھ پاؤں سے مانتے ہیں. لیکن اگر آپ کا دل ہی بادشاہ ہی کمزور ہے اور اس کی طاقت اور اس کا وہ اور اس کی حیبت نہیں ہے رایا پر، تو اس بادشاہ کی باتیں نہیں مانی جاتی. تو دل بھی ہمارا اسی دل کو اللہ رب العالمین پر جسم کا بادشاہ بنایا. دل جتنا مضبوط ہوگا، دل کے جتنا ایمان قوی ہوگا، جتنی سچی ایمان، سچا ایمان ہوگا اور یقین ہوگا اللہ رب العالمین کی ذات پر، نبی کی ذات پر اور کتاب اللہ اور سنت رسول پر، جتنا سخت ایمان ہوگا، قوی ایمان ہوگا، اتنا ہی زیادہ انسان ظاہر میں بھی اللہ رب العالمین کی باتوں پر عمل کرنے والا ہوتا ہے. اللہ رب العالمین بار بار ہمیں توبہ کرنے کا حکم دے، لوگوں توبہ کرو، کیونکہ اللہ جانتا ہماری خلوت کیسی ہے، ہم کتنے پانی میں ہیں. ہم اپنے آپ کو بہت نیک سمجھیں، اپنے آپ کو نیک سمجھنے سے انسان نیک نہیں ہو جاتا. نیک وہ ہوتا جو اللہ رب العالمین کی نظر میں نیک ہوتا ہے، جو کتاب اللہ اور سنت رسول کے مطابق ہوتا ہے. کیونکہ انسان صرف ظاہر دیکھتا ہے، اندر کو نہیں دیکھتا. اللہ رب العالمین کے یہاں معیار ظاہر اور باطن دونوں ہے. اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین تمہاری شکل و صورت کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے دل کو دیکھتا ہے، تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. اعمال ظاہر ہے، دل یا اندر کی چیز، اللہ تعالیٰ دونوں دیکھتا ہے. دونوں کی بنیاد پر انسان کے لیے فیصلہ کیا جاتا ہے، صرف ایک کی بنیاد پر فیصلہ نہیں ہوتا. انسان دنیا ظاہر دیکھتی ہے، اندر کی چیز نہیں دیکھتی. اس لیے کوئی کسی کی تعریف کر دے اس کا مطلب یہ نہیں کہ بہت اچھا انسان ہو بھی سکتا ہے، اللہ بہتر جاننے والا. لیکن کوئی گارنٹی، کوئی ضمانت اس چیز کی نہیں ہوتی. لیکن یہ کہ اگر انسان اللہ رب العالمین جس کو پسند کرے اور جس کی تعریف کرے، ایسا انسان اچھا ہوتا ہے، ایسا انسان جنت کا مستحق اور جنت کا حقدار ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کی رحمتوں کا حقدار ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں، کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آخری راتیں آ گئی ہیں اور ان آخری راتوں کو ہم غنیمت جانیں، توبہ کریں. توبہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ توبہ کا مفہوم ہم نے غلط سمجھ رکھا ہے. توبہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کہہ دیا اللہ میں توبہ کرتا ہوں، ہماری توبہ ہو گئی. توبہ نہیں ہے، توبہ اس کو نہیں کہا جاتا ہے. توبہ کا مطلب ہوتا اللہ کی طرف رجوع کرنا، اللہ کی طرف پلٹ کر کے آنا،
تمام گناہوں کو چھوڑ کر کے اللہ رب العالمین کی طرف پلٹ کر کے آنا, نیکی کرنا, اطاعت پر قائم رہنا, اللہ کی بات پر قائم رہنا, اس کو توبہ کہا جاتا ہے. توبہ کی شرطیں ہیں, جب تک وہ شرطیں نہیں پائی جائیں گی جب تک کسی انسان کی توبہ اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوتی ہے. شرط ہے توبہ کی, چار شرطیں ہیں. شرط کا مطلب سمجھتے ہیں نا, کہ اگر وہ شرط نہیں پائی جائے گی اس کا مطلب یہ آپ کی توبہ کینسل ہے, آپ کی توبہ کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اس کو عام فہم زبان اور مثال سے یوں سمجھے جیسے نماز کے لیے شرط ہے وضو. اگر آپ کا وضو نہیں ہوگا, آپ پوری رات نماز پڑھیے, وہ نماز بیکار ہے, اس نماز کا کوئی اعتبار اللہ رب العالمین کا نہیں ہوگا, بے فائدہ, کوئی فائدہ اس کا نہیں ہے. آپ پوری رات کھڑے ہو کر کے نماز پڑھتے رہیے, آپ کے پاؤں میں ورم آ جائے, کچھ بھی کرتے رہیے آپ, اگر آپ کا وضو نہیں ہے صحیح سالم, وضو کے جو اعضا ہیں اگر ایک دینار اور ایک درہم اور ایک سکے کے برابر بھی پانی نہیں پہنچا ہے, آپ دو گھنٹہ دو رکعت پہ لگا دیجئے, اس دو گھنٹے کی کوئی اہمیت اللہ کی نظر نہیں ہے, کوئی فائدہ اس کا نہیں ہوگا, کیونکہ شرط ہی نہیں پائے گی, شرط ہی نہیں پائے گی. نماز کے لیے شرط ہے وقت, وقت سے پہلے آپ نماز پڑھ لیں, کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس کا. قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھنا آپ کو, آپ قبلہ چھوڑ کر کے جان بوجھ کر کے قبلہ آپ نے چھوڑ دیا, اگر آپ مسافر ہیں قبلے کا آپ کو اندازہ نہیں ہوا, کوشش کی, محنت کیا, آپ نے صحرا میں میدان میں آپ نے پڑھ لیا, اگر غلط بھی نکل گیا اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے, وہ قابل قبول. لیکن آپ گھر میں ہیں اور قبلے کی طرف رک کرنے کے بجائے کسی اور کی طرف رک کر کے نماز پڑھ لیں, کتنے ہی خوشو خضوع کے ساتھ, کتنی ہی لمبی نماز پڑھیں, نماز اللہ تعالیٰ کی, اس کی کوئی حیثیت نہیں. تو شرط کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اگر شرط نہ پائی جائے, جو مشروط ہے, جس کے ساتھ جو عبادت جڑی ہوئی ہے, اس عبادت کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا, اس کو شرط کہا جاتا ہے. تو توبہ کی شرطیں ہیں, توبہ صرف کان پکڑ کر کے اٹھنے بیٹھنے کا نام نہیں ہے, صرف توبہ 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 کرنے کا نام توبہ نہیں ہے. توبہ کی شرطیں, اور شرطیں پائی جائیں گی تب توبہ ہوگا. اس لیے آپ لوگ سوچتے ہوں گے کہ بہت آسان ہے گناہوں کا معاف ہو جانا, توبہ کر لو گناہ معاف ہو گیا. نہیں, 99.99 لوگوں کی توبہ سچی نہیں ہوتی ہے. صرف زبان سے کہہ دیتے توبہ توبہ بس, اسے نہ سمجھیے کہ توبہ بہت آسان کام ہے, زبان سے کہہ دیا خلاص سارے گناہ معاف ہو گئے, ایسا نہیں ہے. یہ توبہ ایک عبادت ہے, توبہ ایک عمل ہے, عمل ہے, یہ کرنا پڑے گا آپ کو. صرف زبان سے کہہ دینا کافی نہیں ہوگا, جیسے زبان سے کلمہ پڑھ لیا کیا جنت میں چلے جائیں گے؟ نہیں جائیں گے جنت کے اندر, اس کلمے کی شرطیں ہیں, جب شرطیں پائی جائیں گی تب جنت کے حقدار بنیں گے آپ, ویسے جنت کے حقدار نہیں بنیں گے. ورنہ تو دنیا میں لاکھوں کروڑوں کروڑ مسلمان ہیں, سب کلمہ پڑھتے ہیں, کلمہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کلمے کے تقاضوں, کلمے کو توڑ بھی دیتے ہیں. ہم رمضان میں روزہ رکھتے ہوئے کھانا نہیں کھاتے نا, کیونکہ روزہ ٹوٹ جائے گا, مفتی رہی ہے, روزہ توڑ دینے والی چیز ہے. لیکن جو سب سے بڑا مفتی رہے, جو سب سے زیادہ باطل کر دینے والی چیز ہے پورے دین کو, اس کا کوئی انسان اہتمام نہیں کرتا, الا ماشاء اللہ جو موحدین ہیں متبع سنت ہیں. روزے کی حالت میں انسان شرک کرتا ہے, شرک سب سے بڑا مفتی رہی ہے. کھانا کھا لیں گے آپ کا صرف روزہ ٹوٹے گا, شرک کریں گے پورا دین ٹوٹ جائے گا, پورا دین آپ کا باطل ہو جائے گا. آپ کے کلمے کا کوئی اعتبار نہیں, اللہ پر ایمان کا کوئی اعتبار نہیں, آپ کی نماز زکات کا کوئی اعتبار, حج کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. سب سے بڑا مفتی رہی ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا, سب سے زیادہ توڑ دینے والی تعالیٰ ساری عبادتوں کو, ساتھ پورے دین کو, اگر ہے اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنا. تو میرے بھائی توبہ یہ آسان نہیں ہے کہ مولانا نے کہہ دیا قرآن میں آ گیا توبہ کر لو سارے گناہ کو معاف کر دوں گا, ہم نے توبہ توبہ کر لیا, توبہ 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 توبہ, سر ہلا دیا, کان ہلا دیا, بیٹھ گیا, اٹھ کر کے ہوگی توبہ ہماری. یہ توبہ نہیں ہے, یہ اس توبہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ توبہ زندگی بھر کرتے رہے گویا کہ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا ہے. توبہ اصل عبادت ہے, توبہ عمل ہے, توبہ کے اندر شرطیں, اور شرطیں پائی جائیں گی تب ہماری توبہ قبول ہوتی ہے. سب سے پہلی شرط گناہ کا چھوڑ دینا. آپ کرتے رہو توبہ, گناہ نہ چھوڑو کوئی فائدہ نہیں ہے. نماز نہیں پڑھ رہے ہیں, توبہ بھی کر رہے ہیں, کوئی فائدہ نہیں اس توبے کا. گناہ چھوڑو پہلے, نماز نہ پڑھنا بہت بڑا گناہ ہے. توبہ کر رہے, شرک بھی کر رہے ہیں, پہلے شرک چھوڑو تب توبہ کرو تب معاف ہوگا. ورنہ توبہ کر, کیا مشرک لوگ توبہ نہیں کرتے ہیں؟ کہ جو قبروں پر جاتے ہیں, مزاروں پر جاتے ہیں, درگاہوں پر جاتے ہیں, غیر اللہ کی قسمیں کھا کے تعبیر گھنٹے لٹکاتے ہیں, کیا وہ شرک, کیا وہ توبہ نہیں کرتے؟ ہم سے اور آپ زیادہ توبہ کرتے ہوں گے وہ لوگ, لیکن اس توبہ کا کوئی اعتبار ہے نہیں. شرک کرتے ہیں, کوئی اعتبار اس کا نہیں ہے, کوئی فائدہ اس کا نہیں ہے. اس لیے شرط ہے میرے بھائیوں, یہ جو کھل کر کے میں باتیں بتاتا ہوں, بہت سارے لوگوں کو ہوتا تکلیف بھی ہوتی ہو, کڑوی لگتی ہو, لیکن سچائی ہے یہ.
ये कड़वी और हकीकत है, बाद में अंदाजा होगा हम सबको कि जो शेख साहब कहा करते थे बात पर हक हुआ करती थी, बाद में अंदाजा होगा आपको। इसलिए मेरे भाइयों, कड़वा घूट पीने से इंसान को शफा मिलती है। डॉक्टर जब ऑपरेशन करता है तो जरूर तकलीफ होती है, बाद में भी उसको तकलीफ होती है, लेकिन उसी के अंदर उसका इलाज रहता है, उसी के अंदर उसके लिए फ़ायदा रहता है। लिहाजा तौबा का नाम सिर्फ ज़ुबान से कह देने का नाम नहीं है। जब कलमे तौहीद ज़ुबान से पढ़ लेने का नाम नहीं है तो सिर्फ तौबा ज़ुबान से पढ़ देने का नाम नहीं है। तौबा, तौबा की शर्त है, पहली शर्त है कि इंसान गुनाह को छोड़ दे। अगर आप गुनाह से तौबा कर दें, गुनाह नहीं छोड़ रहे हैं, इसका मतलब ये कि कोई फ़ायदा नहीं, कोई मसला नहीं है आपके गुनाह छोड़ देने उसका, कि आप जो है गुनाह नहीं छोड़ रहे हैं। और दूसरी शर्त यह है कि इंसान को नदम और नदामत और अफसोस हो कि उससे गुनाह हो गया, नेकियां रह गई, इतनी देर तक उसने गुनाह किया, इतने दिनों तक उसने गुनाह किया, उस पर नदामत हो, सच्ची नदामत हो, अफसोस हो उसे, ऐसा ना हो कि उसे बहुत ज़्यादा उस पर फ़ख्र हो। इंसान गुनाह करता है तन्हाई में आकर के लोगों के सामने से बयान करता, नौज़ुबिल्लाह लगता तुर्रम खान और वो हो गया, अल्लाह ने पर्दा डाला, वो पर्दा नहीं डालता, आकर के लोगों के सामने बयान कर देता कि मैं छुट्टी में गया, मैंने ऐसा किया, मैंने ऐसा किया, आज रात मैंने ऐसा किया, मैंने ये काम किया, फ़लाँ जगह किया, मैं ये चीज़ मिलती है फ़लाँ जगह, ये चीज़ मिलती है, नौज़ुबिल्लाह खुद गुनाह करता है, गुनाह के अड्डों को लगाता है। ये हराम ऐसा करना, ये जायज़ नहीं है मेरे भाइयों। गुनाह एकदम लोगों को बुलाना है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत सारी बुराइयाँ होती हैं उसको फेसबुक पर डाल देते हैं, फ़लाँ जगह ये हो रहा, फ़लाँ जगह फ़लाँ चीज़ हो रही, फ़लाँ जगह ये हो रहा, ये बुराई की तरफ लोगों को बुलाना है। यह जान लीजिए, अगर आपके पास ताकत नहीं है उस आदमी को लोगों को मना करने की, खामोश हो जाइए। आप फेसबुक पर डालें फ़लाँ शहर में ये जो है फेस्टिवल लगा हुआ है, फ़लाँ शहर में ये लगा हुआ है, फ़लाँ शहर में फ़लाँ चीज़ें हो रही हैं, आप लोगों को बुराई की तरफ बुला रहे हैं। आप कहेंगे मीडिया में, मीडिया वाले कर उनको छोड़ दीजिए, आप अपने बारे में सोचिए। अल्लाह आपसे दूसरों के बारे में नहीं पूछेगा कि दूसरे लोग क्या करते थे, दूसरे लोग गुनाह कर रहे तो भी गुनाह करें, दूसरे लोग जना करते हम भी जना करें, नौज़ुबिल्लाह नहीं। आपके चीज़ों को बयाना आपके फेसबुक पर या व्हाट्सएप पर कोई चीज़ ऐसी आए उसे अगर आप शेयर करते हैं, आप उस गुनाह को शेयर कर रहे हैं, उस गुनाह का अड्डा लोगों को बता रहे हैं कि फ़लाँ जगह चीज़ मिल रही है, फ़लाँ जगह चीज़ मौजूद है, आप गए कि उसे गुनाह की तरफ लोगों को बुला रहे हैं। इसलिए ऐसा करना हराम है, ये जायज़ नहीं, बुराई की तरफ लोगों को बुलाना है ये। आप नहीं बच सकते कि फेसबुक में है, मीडिया में, पूरी दुनिया जानती, जानने दीजिए पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया पता नहीं क्या कर रही है, आप इसके ज़िम्मेदार नहीं हैं, आप नफ्स के ज़िम्मेदार हैं, आपके नफ्स के बारे में अल्लाह ताला पूछेगा। तो दूसरी चीज़ इंसान नदामत, अफसोस उसे कि मुझसे गुनाह हो गया, मैं अल्लाह से तौबा करता हूँ, गुनाह मैं नहीं करूँगा, अफसोस होना चाहिए। तीसरी शर्त ये मेरे भाइयों कि बाकायदा वो अज़्म करे कि गुनाह मैं नहीं करूँगा। ये अज़्म हो, पुख्ता इरादा हो, पुख्ता इरादा, ये शक वाला इरादा नहीं कि मौका मिल जाएगा तो कर देगा, मौका नहीं मिला, किसी ने देख लिया, किसी को मालूम पड़ गया, हमने छोड़ दिया, कल कोई देखने वाला नहीं रहेगा दुनिया में, इंसान अल्लाह देखने वाला है ना, लेकिन अल्लाह का ईमान हमारे पास नहीं रहेगा पूरा जिसने होना चाहिए। इंसान सोचता है कि कोई देखने वाला नहीं है, लेकिन जो सबकी निगरानी करने वाला है, जो सबको देखने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात उसे देख रही होती, लेकिन उसका ईमान अल्लाह की ज़ात पर नहीं होता मुकम्मल तौर पर। दुनिया देखे ना देखे उससे फ़र्क नहीं पड़ता, अल्लाह रब्बुल आलमीन देख रहा है, अल्लाह को हिसाब देना हमें, अल्लाह रब्बुल आलमीन अज़ाब और अक़ाब और सवाब का मालिक है, अल्लाह ताला का हिसाब देना दुनिया के सामने सामने देना। दुनिया क्या कर लेगी, बहुत ये होगा कि आपको शर्मिंदगी होगी, बहुत अच्छा इंसान होगा आपको नसीहत कर देगा, आपको ख़त्म तो नहीं कर सकता, आपको मार तो नहीं सकता, वो सज़ा तो नहीं दे सकता, कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन जो सज़ा देने वाला है, जो सवाब भी देने वाला है, उस रब्बुल आलमीन का हमारे पास कोई ख्याल नहीं रहता। तो मेरे भाई ये अज़्म होना चाहिए, पुख्ता इरादा कि गुनाह हमसे नहीं होगा, हमें नहीं करेंगे गुनाह, मुकम्मल खालिस तौबा, और गुनाह की तरफ ले जाने वाली चीज़ें उन तमाम चीज़ों को इंसान छोड़ दे, उन जगहों को छोड़ दे, इंसान पूरे साथियों को छोड़ दे, उन तमाम चीज़ों को इंसान छोड़ दे, तब ये माना जाएगा कि उसने सच्ची तौबा किया है, तब ये माना जाएगा कि इखलास के साथ तौबा किया है, तब ये माना जाएगा उसका पुख्ता इरादा है, तौबा भी कर रहा, अज़्म कर रहा कि नहीं करूँगा, लेकिन पूरे गुनाहों की टोली, गुनहगारों की टोली है, बदकारों की टोली है, और इस तरीके से गुनाह करने वालों की टोली उन्हीं के साथ रहता है, नहीं छोड़ता उनका। वो आदमी ने निन्यानवे में कत्ल किया था, उसको क्या क्या उस आलिम दीन ने कि जाओ इस बस्ती से निकल जाओ, यहाँ सब गुनहगार लोग, दूसरी बस्ती के अंदर चले जाओ, वहाँ जाओ, क्यों वहाँ भेजा, क्योंकि वो बुरे लोगों की बस्ती थी, वहाँ इंसान रहेगा बुरा ही रहेगा, वहाँ रहेगा अब इंसान तो मुशरिकीन के साथ रहेगा,
बेनमाजियों के साथ रहेगा, सनाकारों के साथ रहेगा, फिल्म देखने वालों के साथ रहेगा, तो जाहिर बात भी वही करेगा। अपने यहाँ कहावत ना, खरबूजा खरबूजे को देकर कर पकड़ता है। जी हाँ, नेकियों के नेक लोगों के साथ रहने वाला नेकी जल्दी नहीं पकड़ता है, लेकिन बुरे लोगों के साथ रहने वाला इंसान बुराई ज़्यादा पकड़ लेता है, क्योंकि इंसान के नफ्स को बुराई के अंदर लज्जत मिलती है, क्योंकि हमारे ईमान में कभी हमें नेकियों के अंदर लज्जत और राहत मिलनी चाहिए। नेकियों के अंदर हमें लज्जत और राहत होनी चाहिए, हम नेकियों के अंदर लज्जत नहीं महसूस करते। हम नेकियों को क्या समझते हैं, अपने लिए उबाल दबाव समझते हैं, बोझ समझते हैं, इसलिए कि ईमान की कमी हमारे अंदर इसलिए ऐसा होता है। तो इंसान नफ्स का गुलाम होता है, नफ्स की बातों को मानता है, नफ्स को जनाकारी में बुराई के अंदर लज्जत मिलती है, आँख को लज्जत मिलती है, सुरूर मिलता है गुनाह करते हुए, इसलिए उस बुरी टोली को, बुरे लोगों का साथ इंसान को छोड़ देना, तब ये मतलब होता है कि उसका पक्का इरादा है कि वो गुनाह नहीं करेगा। ये तीन शर्तें जो बुनियादी शर्तें हर इंसान के साथ, एक और शर्त है जो बंदों के हकूक से मुताबिक है, कि अगर आपने किसी का हक मार लिया है, नहीं दिया उसका हक दीजिए, आप सिर्फ तौबा करने से काम नहीं होगा, जब तक कि आप उस बंदे का हक नहीं दे देंगे या माफ़ नहीं करवा लेंगे, वरना उस बंदे के सारे गुनाह हमारे ऊपर डाल दिए जाएंगे। और जब गुनाह हमारी नेकियाँ उसको दे दी जाएंगी, जब नेकियाँ कम पड़ जाएंगी, उसके सारे गुनाहों को हमारे ऊपर डाल दिए जाएंगे। अगर हमने किसी का हक मारा है, किसी का हक खाया है, रोज़ा रखते हैं, एक घूट पानी नहीं पिएंगे, लेकिन बंदों का हक लाखों की शक्ल में इंसान खा जाएगा। पानी नहीं पिएंगे इसलिए कि रोज़ा टूट जाएगा, लेकिन लोगों का खून ज़रूर पिएंगे, लोगों पर ज़रूर करेंगे। अपनों का हक नहीं देंगे, माँ बाप का हक अदा नहीं करेंगे, भाई बहन का हक अदा नहीं करेंगे, बेटियों को रास्त में हिस्सा नहीं देंगे, बहनों को रास्त में हिस्सा नहीं देंगे, सदका तो खैरात लाखों की शक्ल में करेंगे। मालदार लोग हैं, अल्लाह ने माल दिया, खूब सदका निकालते हैं, खूब सकात निकालते हैं, लेकिन बहन का हक नहीं मिला, विरासत में बहन का हक नहीं देंगे। बाप ने नहीं दिया अपनी बेटी को, वो गुनाह चलता आ रहा है। भाई भी नहीं दे रहा अपने माल में से अपनी बहन का हक, बाप नहीं दिया, अल्लाह क्या जवाबदेह होगा? आप नहीं देंगे, आप भी जवाबदेह होंगे, क्योंकि आपके माल में आपकी बहन का हिस्सा आ गया है नाहक तौर पर, जुल्म के तौर पर, लिहाजा उसका हक अदा करना ज़रूरी है। एक घूट पानी इंसान नहीं पीता है, एक इंसान जो है लुकमा नहीं खाता इंसान, इसलिए क्यों? इसलिए कि रोज़ा रखा हुआ है, लेकिन बहुत बड़े बड़े हकूक इंसान मार जाता है, लाखों करोड़ों की शक्ल की जायदाद इंसान हड़प कर लेता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसके ऊपर। खूब तारीफ हो रही, बहुत बड़े सेठ हैं, बहुत बड़े खान साहब हैं, बहुत बड़े फलाने हैं, इतनी ज़कात देते, इतना चंदा करते, इतना मदरसा चलाते, इतना मस्जिद को देते, गरीबों का ख्याल रखते, उसके घर में बहन बैठी हुई है, भाई का माल खा के रखा हुआ है, बहन का माल खा के रखा हुआ है, कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता उसके ऊपर, दूसरों का ख्याल रखता, अपनों का ख्याल नहीं रखता। या सूरत हाल हमारी होगी, अपनों का ख्याल कीजिए पहले, बाद में लोगों का नंबर आता है। आपकी बहन का आपके माल में हक है, ये हक वाजिब है, फ़र्ज है, गुनहगार होंगे अगर आप अदा नहीं करेंगे। ये दूसरों का हक अदा करने से उसका हक अदा हो जाएगा, क्या आपने लोगों की बहुत मदद की, आपकी बहन का हक भी माफ़ हो गया? नहीं माफ़ होगा। ये रमज़ान का महीना दे रहा है, ये जो सारी चीज़ें हम छोड़ते हैं रमज़ान में, दिन में नहीं करते, ये सारी चीज़ें हमें इसी बात की तालीम देता है कि छोटी छोटी चीज़ें तुम छोड़ देते हो, बड़ी बड़ी चीज़ों के इंतकाम होकर बैठते, कोई फ़र्क हमारे ऊपर नहीं पड़ता, कितना जुल्म, कितना हराम खोरी, कितना हराम कमाई, कितना नाजायज, कितना जुल्म, सारी चीज़ें शिर्क और बिदअत और खुराफात का अंबार लगा हुआ है हमारे माशरे के अंदर, उन चीज़ों को इंसान छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। रात दिन में नहीं खाना खाएगा, दिन में पानी नहीं पिएगा, सब बातिल हो जाएगा, रोज़ा खलास, बड़े बड़े सदका ज़कात और खैरात निकालेगा, सबका हक मार करके बैठा हुआ है और उसका हक नहीं अदा कर रहा है, और समझता है कि मैं बहुत ज़्यादा सखी हूँ, बहुत ज़्यादा दीन दाता हूँ मैं, बहुत ज़्यादा तुम ऐसा इंसान हूँ। दुनिया वाले कुछ भी कहेंगे, अल्लाह की नज़र में आपकी कोई अकाब नहीं है, पहले अपना हक अदा कीजिए, जिसका हक वाजिब है आपके ऊपर, वो हक आप पर वाजिब नहीं है, पहले इनका हक अदा कीजिए, ज़रूरी है, जिसके बारे में आपसे सवाल किया जाएगा, हुकूक पर बात में सही है, बहुत बड़ा जुल्म है ये, अल्लाह के हुदूद की पामाली करना है ये, अगर इंसान अपने जो वरसा हैं उनका हक अदा नहीं देता है, दिल का हुदूदुल्लाह, अल्लाह ताला की हुदूद है, अल्लाह की हुदूद की जो पामाली करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत आदमी को दुनिया के अंदर भी नंगा कर देता है, वो अल्लाह के अज़ाब से नहीं बच सकता। इसलिए मेरे भाइयों, ये रमज़ान का महीना हमें तौबे की तालीम देता है, आखिरी अय्याम, आखिरी रातें आने वाली हैं, इन आखिरी रातों को में जानिए, अपने अपने गुनाहों की याद कीजिए कि हमने क्या गुनाह किया है, हम अपने गुनाहों के बारे में ज़्यादा जानने वाले हैं, गुनाह को याद कीजिए, गुनाह को याद करके तौबा कीजिए, सच्ची तौबा कीजिए, गुनाह को छोड़ दीजिए, अज़्म सादिक कीजिए कि अब गुनाह हमसे नहीं होगा, अल्लाह ने मौका दिया, मुहासबा कीजिए, हमारा हिसाब होने वाला आने वाले दिनों में,
आज हिसाब नहीं है हमारे पास, आज हमारे लिए अमल का मौका, कल हिसाब होगा, कल अमल का मौका हमको नहीं मिलेगा। इसलिए हिसाब कीजिए, अपना मुहासबा कीजिए और अल्लाह ताला दुआ कीजिए अल्लाह रब्बुल आमीन हमारे गुनाहों की मग़फ़रत फरमाए, अल्लाह रब्बुल आमीन हमारी गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद करे, अल्लाह हमारी टूटी फूटी नीयतों को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे क़याम और सियाम को कबूल फरमाए, अल्लाह हमें नेक अमाल करने की तौफीक दे, अल्लाह ताला हमें हर शर से और हर बिदात और खुराफात और शिर्क से अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे, हमारे ज़बान के अल्लाह रब्बुल आमीन हिफाज़त फरमाए, हमारे अमाल के हिफाज़त फरमाए, दिलों के अल्लाह ताला हिफाज़त फरमाए, अल्लाह ताला हमारे दिलों को साफ़ कर दे और अल्लाह रब्बुल आमीन हमें अपने नबी की सुन्नतों पर, तौहीद पर, सलफ़ सालेहीन के अकीदे और मनहज पर कायम और दायम रखे और उसी पर अल्लाह ताला हमें वफ़ात दे आमीन रब्बुल आलमीन। बारकल्लाहु लि वलकुम फिल क़ुरआन अज़ीम व नफ़अनी वइय्याकुम बिल आयति ज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलकुम बर्रुर रहीम।